दुनिया बहुत करुणामयी नहीं है, यहाँ फूल भी हैं लेकिन कांटे ज्यादा हैं। और जो कमजोर होता है उसे दुनिया संभालती नहीं, उसे तोड़ देती है। कमजोरी क्या है? कमजोरी तुम्हारी मांसपेशियों में नहीं है, कमजोरी तुम्हारे मन में है। डर, संकोच, दूसरों की राय की गुलामी, यही तुम्हारी असली दुर्बलता है। तुम अगर झुकते ही चले जाओ तो याद रखना, दुनिया तुम्हें सीढ़ी बना लेगी। लोग तुम्हारी सज्जनता को तुम्हारी मूर्खता समझ लेंगे और तुम्हारी चुप्पी को तुम्हारी हार। मैं तुमसे कठोर होने को नहीं कह रहा, मैं तुम्हें जागरूक होने को कह रहा हूँ। सिंह हिंसक नहीं होता, लेकिन वह कमजोर भी नहीं होता। उसकी शांति में भी शक्ति होती है। जो स्वयं को नहीं पहचानता वो भीड़ के हाथों पिस जाता है, और जो स्वयं को जान लेता है उसे कोई तोड़ नहीं सकता, क्योंकि वो भीतर से अखंड होता है।